नमस्कार जी, मैं महावीर प्रसाद शर्मा, वेलोसिटी इंजीनियर प्राइवेट लिमिटेड से। ये हमारे पास मशीनें होती है तार छिलने की। जो ये वाली है KOH 4 HP की मशीन है और इससे 25 mm से 60 mm तक का वायर छिलता है। वैसे 1.5 mm से भी छिल सकते हैं, लेकिन 1.5 mm, 1 mm, 2.5 mm इसके लिए छोटी मशीनें होती है। आधा HP, 1 HP, 2 HP इस तरह की मशीनें होती है। सब तरह की मशीनें होती है। मैं आपको ये चला के दिखाता हूँ। ये पहली बार में ऐसे कट लग जाता है इस तरह से। उसके बाद ये कोर होती है, कोर को फिर से काटना पड़ता है। ये कॉपर अलग हो गया और ये PVC अलग हो गया। इसमें इस तरह से कट लग जाता है और ये कॉपर जो है, कॉपर हो चाहे एल्युमिनियम हो, वो अलग हो जाता है। PVC अलग हो जाएगी इस तरह से। मेरे पास मोटी साइज में यही है। इससे मोटा कभी आप लाओगे तो आपको काट के दिखा देंगे। बाकी ये मैं आपको काट के दिखा दूँगा। सिंगल कोर का ये है 7 तार में, इसका एल्युमिनियम अलग हो गया, ये PVC अलग हो गई। इसी तरह मोटा माल भी अगर अपन इसमें लगाएंगे तो इसमें कट लग जाएगा। ये 3 स्लॉट है मोटे के, ये है 60 mm तक का। जो ग्रिप होते हैं इसमें, ये दाब देने के लिए। जैसे मोटा माल है तो इसको खोल दिया जाता है, बारीक वायर है तो इसको दाब दे दिया जाता है। दाब देने से ये कट लग जाएगा इसमें। ये इमरजेंसी स्विच है, ये इमरजेंसी है, ये ऑन ऑफ का है। ऑन ऑफ का पहले इसमें वो छोटा स्विच आता था, अब हमने इसमें बड़ा स्विच लगा दिया। जैसे अपन इसमें तार लगा रहे हैं, जैसे ये तार लगाया, बड़ा तार लगाया इसमें, और तार हाथ में इसे पलट गया तो इसके लिए है ये। इसको दबा दो, इससे बंद हो जाएगा, इमरजेंसी के लिए है। बाकी ऑन ऑफ का ये है। ये कॉन्टेक्टर है, इसमें कॉन्टेक्टर लगा हुआ है। अगर ये प्लग लगा हुआ है और लाइट चलेगी तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। इसको बंद करने की जरूरत नहीं है, इसमें कॉन्टेक्टर लगा हुआ है। ये जो मशीन है हमारे पास 4 HP की मशीन है, बड़ी साइज में। इससे फिर 3 मॉडल और आते हैं। HP की और आती है, फिर एक 3 HP की होती है, उसके बाद 2 HP की होती है, फिर 1 HP की, फिर आधा HP की। तो फिलहाल अभी हम ये वीडियो दिखा रहे हैं। दूसरा वीडियो बनाएंगे जो बारीक वायर है एकदम पतले, उसका वीडियो बना के दोबारा से आपको दिखाएंगे दूसरा वीडियो। तब तक आप ये देखिए।